हेलो गाइस। मैं आपको लटीनो रेड आइज पर्सनाटा के पेयर की क्रॉसिंग के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ, जिन्होंने एक माह से अलहदा केज में रखे हुए हैं। इनको मैंने और इन्होंने तकरीबन अब ब्रीडिंग के लिए तैयार हैं बिल्कुल। और ये फीमेल जो है ना बैठी हुई है और मेल अंदर बैठा हुआ है। रेड आइज पेयर है और मैं आपको अभी इसका केज दिखाऊंगा कि अभी इन्होंने एग दिए हैं कि नहीं। अभी इन्होंने कुछ भी नहीं किया हुआ, क्योंकि अंदर घास लेकर गए हुए हैं, लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं। जोड़ा लगा हुआ है वैसे तो, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये ब्रीडर पेयर है इंशाल्लाह बिल्कुल तैयार। लटीनो पर्सनाटा येलो रेड आइज का पेयर है। अब मैं आपको कुछ